Dear students, today we are going to study class 8, Social Science, Civics, chapter 4, Understanding Law. आज के इस वीडियो के माध्यम से हम क्लास 8, Social Science, Civics के चैप्टर नंबर 4, Understanding Law, कानून की समझ के बारे में डिस्कस करेंगे. In the last two videos, we discussed about the how do new laws come about, need of understanding the do laws apply to all, and the domestic violence. Now we start to this video. And we discuss about at first the domestic violence. As we know that in the 99 lawyers collective, a group of lawyers, law students and activities after nationwide consultations took the lead in drafting the domestic violence. 1990 में वकीलों, कानून के विद्यार्थियों और सामाजिक वैज्ञानिकों के संगठन लॉयर्स कलेक्टिव ने राष्ट्रव्यापी चर्चा के बाद घरेलू हिंसा विधेयक मसौदा तैयार किया और इस विधेयक पर बहुत सारे लोगों को पढ़ाया गया. In the several women's organizations, National Commission for Women made submission to the Parliament Standing Committee. कई महिला संगठन और राष्ट्रीय महिला आयोग ने स्थानीय संसदीय स्थायी समिति को अपने सुझाव भी दिए. In December 2002, the standing committee submitted its recommendations to the Raj Sabha, and these were also tabled in the Lok Sabha. The committee report accepted most of the demands of the women groups. Finally, a new bill was reintroduced in Parliament in 2005. After being passed in both houses of Parliament, it was sent to the President for his assent. The protections of women from domestic violence act came into effect in 2006. December 2002 में स्थायी समिति ने अपनी सिफारिश राज्यसभा को सौंप दी. इन सिफारिशों को लोकसभा में भी पेश किया गया. कमेटी की रिपोर्ट में महिला संगठनों की ज्यादातर मांगों को स्वीकार कर लिया गया था. 2005 में संसद के सामने एक नया विधेयक पेश किया गया. दोनों सदनों से मंजूरी मिल जाने के बाद उसे राष्ट्रपति के पास स्वीकृति के लिए
भेज दिया गया और 2006 से घरेलू हिंसा महिला सुरक्षा कानून लागू कर दिया गया। Often even women who face the violence or are abused or see in victims, what women struggle in several different way to survive these situations. Therefore, it is more accurate to refer to them as servier rather than as victim. जिन औरतों के साथ हिंसा या दुराचार होता है उन्हें आमतौर पर पीड़ित माना जाता है। इन हालात से उबरने के लिए औरतें तरह तरह के संघर्ष करती हैं, इसलिए उन्हें पीड़ित की बजाय सर्वाइवर कहना ज्यादा बेहतर। इस अंग्रेजी शब्द का अर्थ है जो बचा रहे। As the above example show, the role of citizen is crucial in helping parliament frame different concerns that people might have into law. From stabilizing the need for a new law to its being passed. At every stage of the process, the voice of the citizen is a crucial element. This voice can be heard through TV reports, newspaper editorials, radio broadcasts, local meetings. All of such help in making the work that Parliament does more accessible and transparent to the people. उदाहरणों के माध्यम से ये स्पष्ट हो जाता है कि नागरिकों की भूमिका कानून बनाने में जितनी अहम है, वे जनता की चिंताओं को कानून के दायरे में लाने के लिए संसद की मदद कर सकते हैं। इस प्रक्रिया के हर चरण में नागरिकों की आवाज बहुत मायने रखती है। यह आवाज टेलीविजन रिपोर्टर्स, अखबारों के संपादकियों, रेडियो प्रसारणों और आम सभाओं के जरिए सुनी और व्यक्त की जा सकती हैं। इन सारे संचार माध्यमों के जरिए संसद का काम ठोस और पारदर्शी तरीके से जनता के सामने आता है। Unpopular and controversial laws, अलोकप्रिय और विवादास्पद कानून क्या हैं? So let us now look at the situation where the parliament passes laws that turn out to be very unpopular. Sometimes a law can be constitutionally valid and hence legal, but it can continue to be unpopular and unacceptable to people because they feel that the
intention behind it is unfair and harmful. Hence, people might criticize this law. Hold public meetings, write about it in newspapers, report or report to TV news channels, it is. In a democracy like ours, citizens can express their unwillingness to accept repressive laws framed by the parliament. When a large number of people began to feel that a wrong law has been passed, then there is a pressure on the parliament to change this. हम एक ऐसे स्थिति पर विचार करें कि कई बार संसद एक ऐसा कानून पारित कर देती है जो बेहद अलोकप्रिय साबित होता है. ऐसा कानून संवैधानिक रूप से वैध होने के कारण कानून सही हो सकता है, फिर भी वह लोगों को रास नहीं आता, क्योंकि उन्हें लगता है कि उसके पीछे नियत सही नहीं थी, इसलिए लोग उसकी आलोचना कर सकते हैं. इसके खिलाफ जनसभाएं कर सकते हैं, अखबारों में लिख सकते हैं, टीवी चैनलों में रिपोर्ट भेज सकते हैं. हमारे जैसे लोकतंत्र में आम नागरिक संसद द्वारा बनाए जाने वाले दमनकारी कानून के बारे में अपनी सहमति व्यक्त कर सकता है. जब बहुत सारे लोग यह मानने लगते हैं कि गलत कानून पारित हो गया, तो संसद के ऊपर भी उस कानून पर दोबारा विचार करने का दबाव पड़ता है. फॉर एग्जाम्पल, वेरियस म्युनिसिपल लॉज ऑन द यूज ऑफ स्पेस within municipal limit often make hawking and street vending legal, illegal. No one will dispute the necessity for some rules to keep the public space open so that people can walk on the pavement easily. However, one also cannot deny that hawkers and vendors provide essential services cheaply and efficiently to the millions living in a large city. This is their means of livelihood. Hence, if the law favors one group and disregard the other, it will be controversial and lead to conflict. People who think that the law is not fair can approach the court to decide on the issue. The court has the power to modify or cancel laws if it finds that they
डू नॉट देयर टू बी कॉन्स्टिट्यूशन। उदाहरण के लिए नगर पालिका की सीमाओं के भीतर जगह के इस्तेमाल से संबंधित विभिन्न कार्यपालिका कानून में पटरी पर दुकान लगाने वाले और फेरी लगाने को गैर कानूनी घोषित किया गया है। इसमें कोई संदेह नहीं है कि सार्वजनिक स्थान को साफ सुथरा और खुला रखने के लिए कुछ कानून जरूरी हैं, तभी लोग आसानी से फुटपाथों पर चल पाएंगे, लेकिन हम इस बात को भी नज़रअंदाज नहीं कर सकते कि पटरी वाले एवं फेरी वाले किसी बड़े शहर में रहने वाले लाखों लोगों को जरूरी चीज़ें और सेवाएं बहुत सस्ती कीमत पर और कुशलतापूर्वक पहुंचाते हैं। इसी से उनकी रोजी रोटी भी चलती है। अगर कानून किसी एक समूह की हिमायत करता है और दूसरे समूह की अपेक्षा करता है तो उस पर विवाद खड़ा होगा और टकराव की स्थिति पैदा हो जाएगी। जो लोग सोचते हैं कि संबंधित कानून सही नहीं है, वे इस मुद्दे पर फैसले के लिए अदालत की शरण में जा सकते हैं। यदि अदालत को ऐसा लगता है कि वह कानून संविधान के विरुद्ध है तो वह उसमें संशोधन कर सकती है या उसे रद्द कर सकती है। वी नीड रिमेंबर डेट आवर रोल एज सिटीजन डज नॉट एंड विद इलेक्टिंग आवर रिप्रेजेंटेटिव, रेदर इट इज then that we began to use newspapers and media to carefully chart on the work that is being done by our MPs and criticize their actions when we feel it is required. Thus, what we should bear in mind is that it is the extent, involvement and influence of the people that helps parliament perform its representative functions properly. हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि नागरिक के रूप में हमारी भूमिका प्रतिनिधियों के चुनाव के साथ खत्म नहीं होती। उसके बाद हम अखबारों और अन्य संचारों माध्यमों के संचार माध्यमों के जरिए इस बात पर नजर रखते हैं कि हमारे सांसद क्या कर रहे हैं। अगर हमें लगता है कि वे सही काम नहीं कर रहे हैं तो हम उनकी आलोचना करते हैं। इस प्रकार हमें इस बात को हमेशा ध्यान में रखना चाहिए कि लोगों की जितनी हिस्सेदारी होगी और जितने उत्साह से वे जुड़ेंगे उतना ही संसद को अपना काम सही ढंग से करने में मदद मिलेगी।